Dear students, I am your English teacher. Today we are going to read 9th chapter of 3rd class. The lesson name is The Little Bird. So, dear students, this is a poem. In this poem, we are read about a beautiful little bird which lives on a tree in forest. He sings a song about God, and other children listen to and join him to sing a song. So now we read this poem. First line of the poem is, there was a little birdie living in a forest tree. यानी कि बच्चों इस पोइम में बताया गया है कि जंगल में एक जो ट्री था उस पे एक बर्ड्स रहता था जो लिटिल था, एंड इट सेंग आ सॉन्ग वन मॉर्निंग। और उसने जो जंगल में एक छोटा सा प्यारा सा बर्ड था जिसको आप इस पिक्चर में देख सकते हो, जैसे स्पैरो होती है वैसे गोल्डन स्पैरो के जैसा है ये। तो उसने क्या किया कि एक दिन सुबह मॉर्निंग में उसने एक सॉन्ग गाया, दैट वाज स्वीट एज स्वीट कुड बी मीन्स जितना हो सकता था। उसका वो जो सॉन्ग था जो उसने गाया था वो जितना मीठा हो सकता था उतना मीठा उसने गाया। वुड यू नो दैट वुड यू नो व्हाट सेंग द बर्डी। तो ये आप जानना चाहोगे कि उस बर्ड ने क्या गाया कि जो इतना मीठा था। लिविंग इन अ फॉरेस्ट ट्री, जो कि जंगल के एक ट्री पे रहता था। जॉयजली इट सेंग वन मॉर्निंग। तो यानी कि उसने बहुत ही हैप्पीनेस और खुशी से, जॉयफुली मीन्स खुशी खुशी उसने एक दिन ये सॉन्ग गाया। सॉन्ग क्या था, गॉड इज़ गुड ही केयर्स फॉर मी। यानी कि गॉड की महानता के बारे में कि गॉड है जो वो बहुत अच्छा है और वह मेरी केयर मीन ध्यान रखना कि वो मेरा ध्यान रखता है। लिटिल चिल्ड्रन जॉइन द बर्ड सॉन्ग। तो जो वो बच्चे थे वहाँ पे सुन रहे थे उन्होंने भी ज्वाइन किया इसको, इसके साथ उन्होंने भी गाना शुरू किया। कम एंड सिंग अलोंग, वो भी यहाँ आए और उन्होंने भी उनके साथ गाना जो शुरू किया। तो फिर कैसे गाते हैं, गॉड इज़ गुड गॉड इज़ स्ट्रॉन्ग, यानी कि परमात्मा ही अच्छा है और स्ट्रॉन्ग मीन्स पावरफुल शक्तिशाली, और वो ही स्ट्रॉन्ग है ताकतवर है। ही केयर्स फॉर मी, और वह मेरी केयर करता है ध्यान रखता है। इवन व्हेन आई एम रोंग, इवन यानी कि जब भी, चाहे मैं रोंग हूँ गलत हूँ फिर भी वो मेरा ध्यान रखता है। सो इन दिस पोएम वी रीड अबाउट अ bird and its sweet song. So thanks and have a nice day.